तो हेलो गाइज, आई एम नीरज। वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल लुटहब। तो गाइज, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि डेली सिफर का यहाँ पे मोस्ट कोड आज का क्या होने वाला है। आज है 31 अगस्त। डेली कम्बो के बारे में मैंने पिछले दिन वीडियो बना रखा है, तो आज 5 बजे के बाद एक और वीडियो आ जाएगी शॉर्ट वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो सकते हैं और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए हम जल्दी से आपको डेली सिफर के बारे में बताते हैं। एक उसके पहले एक गुड न्यूज़ है आपके लिए। जो ये हेमिस्टर कम्बोट है, ये बाइनेंस और बाइबिट के बाद ओकेएक्स पर भी लिस्टिंग होगी 26 सितंबर को। तो अब ये कंफर्म हो चुकी है कि ओकेएक्स, बाइबिट और बाइनेंस पे 26 सितंबर को हेमिस्टर कम्बोट यहाँ पर लिस्टिंग होगी। तो आप इस पर ज़्यादा से ज़्यादा टोकन इकट्ठा करना स्टार्ट कर दीजिए। अगर आपका डेली कम्बो कंप्लीट नहीं हुआ है तो आप मेरा पिछला वीडियो देख लीजिए, शॉर्ट वीडियो है, उसके माध्यम से आप यहाँ पर डेली कम्बो यहाँ पर कर पाएंगे। चलिए डेली सिफर के बारे में बताते हैं, टाइम वेस्ट ना करते हुए। डेली सिफर में आज का मोस्ट कोड है रॉक स्टार। तो रॉक के लिए मोस्ट कोड यहाँ पर काम कर रही है टैप होल्ड टैप, मतलब कि डॉट डैश डॉट, तो यही है। और फिर ओ के लिए है 3 बार डैश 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 डैश। तो 3 सेकंड के लिए आप अगर जब होल्ड करके छोड़ेंगे तो वो आपका डैश हो जाता है, और जो टैप करके छोड़ेंगे तो वो आपका डॉट होता है। तो यही माउस कट यहाँ पर काम करती है। सी के लिए काम कर रहा है डैश डॉट डैश डॉट, ये आपका सी हो गया। उसके बाद के लिए डैश डॉट डैश। उसके बाद एस के लिए 3 बार डॉट 1 2 3 एस। टी के लिए एक बार खाली सिर्फ आपको डैश करना है टी। ए के लिए एक बार डॉट एक बार डैश करना है डैश ए। आर के लिए आपको एक बार डॉट एक बार डैश एक बार डॉट। तो ये आपका रॉक स्टार यहाँ पर आ गया। थोड़ा सा ये कठिन है आज का मोस्ट कट, लेकिन आप यहाँ पर आराम से करेंगे तो आपका हो जाएगा। टेक द प्राइज पर हम क्लिक करते हैं और आपका यहाँ पर प्राइज क्लेम हो चुका है। तो गाइज, मुझे उम्मीद है आप 31 अगस्त का डेली सिफर का मोस्ट कोड आप रॉक स्टार आराम से कंप्लीट कर लिए होंगे। नहीं कंप्लीट किया है तो वीडियो को पूरा वॉच कर लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। और डेली कम्बो के लिए आप हमारा पिछला शॉर्ट वीडियो देख लीजिए, उसमें आपका डेली कम्बो भी कंप्लीट हो जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।